बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैम के न्यू ट्यूटोरियल में आप सबको खुश आमदीद। आज के इस ट्यूटोरियल में हम फीचर सेट का इस्तेमाल करते हुए 2D ड्राइंग की मदद से हम पावर मिल के अंदर मशीनिंग कैसे करवाई जाती है इसके बारे में स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले हम फाइल में जाएंगे, यहाँ पर एग्जांपल्स में से 2D इंसर्ट डॉट डी के इसको आप ओपन करेंगे। यहाँ से आप वायर फ्रेम को ऑन करेंगे। तो यहाँ पर दो वर्क प्लेन है, एक वर्क प्लेन मैं डिलीट कर देता हूँ। तो यहाँ पर हमारे पास ये एक 2D वायर फ्रेम आ गया है। अब इसको इस्तेमाल करते हुए हम 3D मशीनिंग करवा सकते हैं पावर मिल के अंदर विद द हेल्प ऑफ फीचर सेट। तो सबसे पहले आप इस वायर फ्रेम को, ब्लू वायर फ्रेम को सिलेक्ट करें। सिलेक्ट करने के बाद आप फीचर सेट में जाएं और क्रिएट ए फीचर सेट। फीचर सेट में आप यहाँ पर पॉकेट सेलेक्ट करें और एब्सोल्यूट वैल्यू जो है वो आप 30 रहने दें टॉप की, और बॉटम आप 0 रहने दें। इसको आप अप्लाई करें और क्लोज़ कर दें। तो इस तरह आपने एक पॉकेट जो है वो बना ली। इसी तरह आपको यहाँ पर एक ब्लू वायर फ्रेम नज़र आ रहा है, इसको आप सिलेक्ट करें। सिलेक्ट करने के बाद आप जो आपने फीचर सेट नंबर 1 बनाया है इसको आप राइट क्लिक करें और यहाँ पर सेटिंग में जाएं। सेटिंग में जाने के बाद आप टाइप जो है इसमें बॉस सेलेक्ट करें और यहाँ पर इसको अप्लाई कर दें। तो ये हमारा जो हमने बॉस को इस्तेमाल करते हुए यहाँ पर सेंटर में एक एक्सट्रूजन बना ली और साइडों पे एक पॉकेट बन गई। इसके बाद आप इसको व्यू फ्रॉम टॉप करेंगे और ये जो साइडों पे होल हैं आप इनको सेलेक्ट करेंगे वन बाय वन। शिफ्ट दबा के रखना है जब भी आपने सिलेक्शन, मल्टीपल सिलेक्शन करनी होती है। तो इसके बाद आप इसके ऊपर सेटिंग में जाएंगे और यहाँ पर आप होल सेलेक्ट करेंगे और इसमें हम कर्व्स इसको सेलेक्ट करेंगे। इसमें ये वैल्यूज़ भी यही रहेंगी, एब्सोल्यूट की 30 और बॉटम की 0, टॉप की 30 और बॉटम की 0। उसके बाद आप अप्लाई के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास होल क्रिएट हो गए, एक पॉकेट बन गई और एक बॉस क्रिएट हो चुका है। तो अब हम सबसे पहले इसका ब्लॉक कैलकुलेट करवाएंगे। यहाँ पर आप मॉडल की बजाय फ़ीचर कैलकुलेट करवाएंगे, तो फीचर के हिसाब से हमारा ब्लॉक कैलकुलेट हो जाएगा। इसके बाद इसको एक्सेप्ट करेंगे। एक्सेप्ट करने के बाद आप क्रिएट टूल पाथ, यहाँ पर आप 2.5D एरिया क्लियरेंस, यहाँ से आप ऑफसेट एरिया क्लियरेंस फीचर सेट इसको ओके करेंगे। ओके करने के बाद आप यहाँ पे टूल सेलेक्ट करेंगे, हैंडमिल 10। टूल नंबर आप देंगे इसमें एक, नंबर ऑफ फ्लूट्स 2, थिकनेस आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इसमें रख सकते हैं। स्टेप ओवर आप 10 मिलीमीटर का 6 होगा। स्टेप डाउन आप 1 मिलीमीटर तक रख दें। डायरेक्शन आप कन्वेंशनल कर दें और इसमें अप्रोच आउटसाइड अनचेक करें और इसी तरह यहाँ से भी अनचेक कर दें। प्रोफाइल स्मूथिंग अगर आप करना चाहते हैं तो कर लें। इसके बाद आप अप्लाई करें। तो अब आप देख सकते हैं कि हमने 2D वायर फ्रेम की मदद से 3D मशीनिंग करवा ली। तो फीचर सेट की मदद से ऐसा मुमकिन है। यहाँ पर आप देख रहे हैं टूल हमारा जो है वो बिल्कुल नीचे है। तो इसको हम सेफ हाइट पर लाने के लिए इसको हम रीसेट टू सेफ जी करेंगे और अप्लाई टू एक्टिव टूल पाथ। तो ये हमारा सेफ प्लेस के ऊपर आ गया। इसको हम एक्सेप्ट कर लेंगे। यहाँ पर ये ब्लू, इसका येलो निशान है, तो इसको ख़त्म करने के लिए आप कोलिजन में गोजिस सेलेक्ट करके इसको अप्लाई करेंगे और इसको एक्सेप्ट कर देंगे। तो यहाँ पर ये ब्लू येलो जो था वो टूल के नीचे होने की वजह से था। बहरहाल हमने टूल को ऊपर उठा लिए। तो इसके बाद हम ये ड्रिल करेंगे जो साइडों पे हैं। ये जो डायमीटर है इनका, जो सर्कल्स हैं ये 10 है। तो हम यहाँ से क्रिएट ए टूल पाथ करेंगे। टूल पाथ क्रिएट करने के बाद हम यहाँ पे ड्रिलिंग में जाएंगे, ओके करेंगे और यहाँ से हम 10 का ड्रिल बनाएंगे, 10 डायामीटर का ड्रिल बनाएंगे। इसका नाम मैं D10 रख देता हूँ। टूल नंबर हमारा ये 2 है। इसको क्लोज़ करें।
यहाँ से आप सिलेक्शन में जाएं और जो 10 का डायमीटर है आप उसको यहाँ से सिलेक्ट करके इस एरो के ऊपर क्लिक करें और सिलेक्ट करें, क्लोज़ कर दें। इसके बाद आप यहाँ से डीप ड्रिल इसको सिलेक्ट करेंगे, ड्रिल टू होल डेप्थ, क्लियरनेस आप 5 की रहने दें, पैक्ट डेप्थ जो है वो आप 2 कर दें। इसमें फीड रेट आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक रख सकते हैं। इसको ड्रिलिंग साइकिल इनपुट को आप आउटपुट को आप अनचेक कर देंगे और अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे आप देखें इजीली हमारा जो सर्कल्स थे उनमें ऑटोमेटिकली यहाँ पे होल क्रिएट हो चुके हैं। अब हम इनकी सिमुलेशन करके देखते हैं। इसको आप सिमुलेट फ्रॉम स्टार्ट और यहाँ से आप इसका जो व्यू मिल है इसको ऑन कर दें। तो ये इस तरह से आप इसकी सिमुलेशन करके भी इजीली देख सकते हैं कि इसका क्या रिज़ल्ट आएगा। तो ये देखें जिस तरह की हमने सेंटर में एक बॉस फीचर बनाया था और साइडों पे हमने पॉकेट बनाई थी, तो ये उस लिहाज से इसने यहाँ पर मशीनिंग शुरू कर दी है। इसमें अब चूँकि इसमें दूसरा जो हमारा टूल पाथ था वो ड्रिलिंग का था। अब यहाँ से ड्रिलिंग सेलेक्ट करके प्ले के बटन के ऊपर क्लिक करें तो ये ऑटोमेटिकली वहाँ पे हमें ड्रिल में नज़र आ जाएंगे। तो इस तरह से आप इजीली 2D वायर फ्रेम का इस्तेमाल करते हुए आप 3D मशीनिंग भी करवा सकते हैं पावर मिल के अंदर। तो आज के ट्यूटोरियल में इतना ही, बाकी इंशाल्लाह हम नेक्स्ट ट्यूटोरियल के अंदर सीखेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।